तो हेलो नमस्ते सभी को एंड वेलकम टू माय व्लॉग। तो आज का ब्लॉग थोड़ा स्पेशल होना है क्योंकि मैं अब से वॉइस ओवर नहीं करना, मैं व्लॉग्स में डायरेक्ट अच्छे बक बक किया करूँगा। तो अभी मैं आ गया रूम में और अभी मैं जिम जाने वाला हूँ। तो उससे पहले मैं अपना प्री-वर्कआउट मील लेता हूँ बहुत में। तो वर्कआउट से पहले वो हम कर लेते हैं। तो अभी मैं स्क्वाट स्टार्ट करने वाला हूँ। तो मैं वार्म अप स्टार्ट कर रहा हूँ 60 kg से। उसके बाद हम लोग निकलेंगे अपने सेट की तरफ और आज लगता है मेन सेट हम लोग करेंगे 150 kg तक। और ये अंकुर भी है। चल मार। अभी मैं करने वाला हूँ सुमो पॉज डेडलिफ्ट। मैं लाइव पे करने वाला हूँ, कितना तक जाता है। तो अब लगाते हैं एक्सरसाइज में। आज बस लेट पुल डाउन लगाऊंगा और ट्रस्ट से पुश लगाने, बिकॉज वैसे भी मैं लेट हो चुका हूँ क्योंकि बात ज़्यादा करने लगा था सबके साथ। और अभी चलते दुकान, क्योंकि दुकान भी खोलने और मैं थोड़ा लेट भी हो चुका हूँ दुकान के लिए। तो बस पापा से डांटना पड़े। भाई बहुत तेज है। अभी हो रहे सुबह के 7:30 और अभी धूप इतनी है भाई, हालत खराब हो रही। थर्सडे में भूल गया था, तो आज दुकान आधी खुलेगी तो बच गया। तो अभी हम जा रहे हैं घूमने के लिए, साथ में ओंकोड़ा। हमने अभी राकेश को भी ले लिया, राकेश भी हमारे साथ ज्वाइन हो गया। और आपने शुभम से मिला नहीं होगा, तो ये है शुभम। हाय। तो ये अंकुर भैया का कजिन है, ये हम लोग के साथ आया घूमने के लिए। ये एक्चुअली रहता है गुवाहाटी में। हम लोग पहुँच गए जहाँ हम लोग आए थे घूमने के लिए। और ये है शुभम दा, हाय। और ये है अंकुर भैया और ये राकेश। अंकुर भैया का इतना नहीं आ रहा है, सो गया, उसका चश्मा मेरे पास। तो मैं घूम के वापस आ चुका हूँ अभी और मैं दुकान में। बज रहे हैं फिलहाल 8 और मैं शाम को ही आ चुका था, लेकिन बट मैं व्लॉग शूट नहीं कर पाया क्योंकि दुकान में कस्टमर्स थोड़ा भीड़ थे। और उसके बाद अभी हम जाएंगे घर। और तो मैं आ गया हूँ घर और व्लॉग को मैं यहीं पे एंड करता हूँ और आप लोग से मिलते हैं एक नई वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।